वेलकम बैक गाइस। स्वागत है आपका आज स्टूडियो में। आज हम हॉर्स के लेवल पार करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। ये हम इसे चूज करते हैं इस कैरेक्टर को, और हॉर्स में पहले वाले ब्लैक हॉर्स को चूज किया। इस बार हमें इस बंदे को हराना है, तो चलिए शुरू करते हैं। और ये हम पंच से मैं इसको मारने जा रहा हूँ गाइस, और मैंने इस बंदे को पंच से ही खत्म कर दिया है गाइस। तो इस बार मुझे अरे खत्म हो गया भाई, उसको चले अब मुझे शायद उस ब्लू तो लाइन है ना उसे उसके बाद जाना। अरे ये क्या गाइस, मुझे तलवार मिल गई है गाइस, तलवार। और ऊपर वाले बटन से मैं उस तलवार को निकाल भी सकता हूँ और वापस रख भी सकता हूँ। वाह मजा आ गया। अरे मुझे इस बंदे को तलवार से हराना पड़ेगा इस बार। ओह नो, अरे यार इसे कैसे चलाते हैं। अरे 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 भाई रुक जा, मैं तुझे मार के बताऊंगा बस 2 मिनट, ताकि मुझे अंदाजा लग जाए कि मुझे इसे डराना कैसे। तो मैं थोड़ा भाग लिया हूँ ताकि मेरे को उनकी से वापस से रुक जा भाई। अब तो गया, जा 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 जा, ये ले ये ले ये ले, अरे रुक जा, ये ले ये ले ये ले। अरे घूम ना भाई, घूम जा ना, घूम जा, रुक जा रुक जा। तो गया भाई, तू बच नहीं बचेगा जिंदा। और ये गाइस इसी के साथ मैंने एक बंदे को तलवार से भी खत्म कर दिया है गाइस। इस बार पे वीडियो को लाइक कर दीजिए यार, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करिए। अरे अब मुझे इस प्लेन नाइन के पास जाना है। अरे इस बार गाइस मुझे गन मिल गई, देखिए वो वहाँ सामने एनर्जी है। चलिए मैं एनर्जी ले लेता हूँ, और गाइस ये मैंने एनर्जी ले ली है। इस बार मुझे इस बंदे को वापस से मारना है गाइस, और मैंने इसे गन से खत्म कर लिया है गाइस। और मैंने 3 बंदे को मार दिए गाइस, वो भी अलग अलग से। और ये इस बार मुझे धनुष चलाना है गाइस, धनुष से एक बंदे को मारना है, चौथे बंदे को। तो चलिए घूमते हैं उसे। अरे ये मिल गया, इसे चलाती कैसे यार। हाँ थोड़ा बहुत आइडिया आ रहा है, क्योंकि मैं इसे मारने से की ट्राई करता हूँ। अच्छा भाई तो गया, वाह क्या हेडशॉट लगा है इसे, बहुत ही बढ़िया। मैं इसे मार के तो रहूँगा, थोड़ा टाइम लगेगा। नहीं रुक जा, ये वापस से लगाया उसे, और ये वापस से एक तीर का बचा था और उसे मैंने निपटा लिया गाइस। और गाइस इस बार मुझे चलिए मैंने 4 बंदों को निपटा दिया। इस बार मुझे अब इस हॉर्स पे बैठना है, तो चलिए हॉर्स पे बैठते हैं, वापस से उतरते हैं और वापस से बैठते हैं गाइस। चलिए इस घोड़े को लेकर हम चलते हैं जहाँ पे टारगेट है वहाँ पे। और वहाँ क्या गाइस, घोड़ा पे बहुत अच्छा है गाइस। और ये हम पहुँच चुके हैं गाइस इस बंदे के पास। और चलिए घोड़े को साइड, हॉर्स को साइड में रख के हम नीचे उतरते हैं गाइस। हाँ भाई मुझे आइडिया आ गया कि वो हॉर्स है उससे भागेगा। चलिए गाइस इसे साइड में खड़ा करते हैं, हम उतर जाते हैं और हम इसके ऊपर टारगेट का चला गया गाइस। लगता है हमें हॉर्स के बैठ के ही वापस आना पड़ेगा, तभी हम चलिए हॉर्स पे बैठ जाते हैं। और ये हम बैठ चुके हैं गाइस, इसे हम मुड़ा के वापस से हमें वहाँ सामने तक ले जाना है गाइस। और ये गाइस बस हम पहुँचने वाले हैं गाइस, और ये हम पहुँच चुके हैं गाइस। इस बार हमें इस पर बैठे बैठे इस बंदे को मारना है गाइस, और मैं जल्दी से जल्दी गन ले लेता हूँ गाइस। और ये मैंने इसको भून डाला है गाइस, और मैं रुक जा भाई रुक जा, तो गाइस। और ये बंदे का काम तमाम होने वाला है गाइस, और इसी के साथ ये इसका काम तमाम बढ़ते हैं लेवल 2 की ओर। और ये हमारा लेवल 2 आ चुका है गाइस। इस बार हमें इस बंदे को लाकर उसे उसका खजाना देना है गाइस, और ये है वो खजाना गाइस। ये खजाना उस बंदे को देना है गाइस हमें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की लेवल। और ये हम हॉर्स के पास निकलते हैं। ये हमने हॉर्स के पास आ चुके हैं गाइस, और बस अब हम हॉर्स को पकाते पकाते उस खजाने के पास चलते हैं गाइस। पहले आगे हम निकल चुके हैं गाइस, और वहाँ हॉर्स की स्पीड तो काफ़ी तगड़ी है गाइस। पर इस वीडियो को पार्ट 2 भी आएगा, तो जल्दी से जल्दी मैं कोशिश करूँगा कि डाल दो। ये पार्ट 1 है, अभी बहुत बड़ा वीडियो हो जाता है इसलिए पार्ट में डाल रहा हूँ गाइस। ये पार्ट 1 है, पार्ट 2 भी आएगा जल्दी से जल्दी। और जो भी गाइस चैनल पे नए हो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइस। और गाइस
भी काफ़ी अच्छा है गाइस, काफ़ी स्पीड से भागता है ये। और गाइस वहाँ देखिए वो सामने रहा खजाना, हमें बस उस खजाने को पिक करना है गाइस। और ये हमने पिक कर लिया गाइस और उसी स्पीड के साथ हमें उसको मोड़ लिया है गाइस। और वहाँ सामने तक गाइस हमें जाना है और इसको डिलीवर कर देना है गाइस। और इसके बाद का आएगा पार्ट 2 में गाइस। चलिए बस हम नई सिटी के अंदर आ चुके हैं गाइस। और बस वाह घोड़े की स्पीड के साथ हमें बस थोड़ी देर के अंदर उस खजाने को मैं उसके असली मालिक तक पहुंचा दूंगा गाइस। और उसके बाद का पार्ट 2 में आएगा गाइस। और आगे जाके मोड़ना है शायद से, आगे जाके मैं और स्पीड कम कर देता हूँ गाइस। और ये धीरे यहाँ से बस आ गया है गाइस। और ये हमारा लेवल कंप्लीट हो चुका है गाइस। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। टिल देन डू लाइक शेयर सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल गोगा स्टूडियो। थैंक यू गाइस, थैंक यू।